हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपसे बात करूंगा आस्थाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में कि इसका कंपोजिशन क्या है, इसका यूज़ क्या है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है और हम इसे किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम डालते हैं नज़र इसके कंपोजिशन पे। तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें है जो सबसे पहला कंपोजिशन है वो डेक्स्ट्रोमेथार्फन है, उसके बाद क्लोरफेनामाइन मैलिएट है और जो तीसरा इसमें जो है वो फिनाइल्फ्रीन हाइड्रोक्लोराइड है। ये तीनों दवाएं हैं। इन तीनों दवाओं को एक सिरप में डाला गया और सिरप का जो यूज़ होता है वो ड्राई कफ में, फॉर ड्राई कफ ओनली, यानी सिर्फ अगर आपको सूखी खांसी है, जो आप इसमें बने हुए निशान से भी देख सकते हैं कि इसमें इंसान का सर है, यानी मनुष्य का आपको सर मिलेगा और उसके बाद फिर यहाँ पे एक येलो डार्ट है, यानी अगर यहाँ पे आपको कोई परेशानी हो रही है, गले में यहाँ पे कोई परेशानी हो रही है जिसकी वजह से आपको खांसी बार बार आ रही है, तो आप इस सिरप को यूज़ कर सकते हैं। डॉक्टर्स आपको इस सिरप को यूज़ कराते हैं। दोस्तों, इसके कंपोजिशन में जो फिनाइल्फ्रीन है वो डिकंजेस्टेंट, यानी आपको किसी भी तरीके का अगर कंजेशन है तो उसको कम करेगा। जो एयरवेज हैं, जो सांस की नली है, उसको ये डायलेट करेगा ताकि किसी भी तरीके की आपको जो रुकावट हो रही सांस में उस कम हो जाए। इसी तरीके से इसमें जो क्लोरफेनामाइन मैलिएट है वो एंटी एलर्जिक है, वो किसी भी तरीके की आपको एलर्जिक कंडीशन में फ़ायदा करेगा। आपको एलर्जी होगी साथ में तो उसमें ये बहुत ही अच्छा काम करेगा। इसी तरीके से आपको डेक्स्ट्रोमेथार्फन जो वो कफ सफिशिएंट है, जो यानी कि कफ को, ये डेक्स्ट्रोमेथार्फन जो है वो आपको जो खांसी आ रही है उसको कम करेगा, वो कफ को सप्रेस करता है यानी खांसी को कम करता है। तो ये तीनों चीज़ें, आपको एलर्जी भी कम होगी, डिकंजेस्टेंट, आपको जो सांस की नली है वो फैल भी जाएगी और इसी तरीके से आपको खांसी भी कम हो जाएगी। इन तीनों दवाओं की वजह से ये सिरप आपको सूखी खांसी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आएगा। दोस्तों, ये रही जानकारी आपको आस्थाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। अगर कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। थैंक्स अ लॉट, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।